अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अनदर व्लॉग। अभी टाइम है शाम के 8 बजे का और ये सुडानी का जो ना कंटेनर ट्रक आ गया। इसके दोनों टायर जो ना फट गए, दोनों के दोनों टायर जो ना फट गए इसके। अभी इसके दोनों टायर चेंज करेंगे, स्पेयर टायर लगाएंगे इसको। ये चेक करें। ये देखें गाइस, इसके क्या बन गए यार। ये देखें, ये अंदर वाला टायर है और ये बाहर वाला टायर, दोनों के दोनों जो है ना ब्रस्ट हो गए। ब्रस्ट हो गए दोनों टायर इसके, चेक करें। अमूमन देखा जाता है कि गाड़ियों का एक टायर जो है ना वो ब्रस्ट होता है, ये लेकिन इसके दोनों जो है ना वो ब्रस्ट हो गए। चेक करें, अंदर वाला भी बाहर वाला भी। इसके नीचे दो जैक लगाने पड़ रही है। देखो, पहले छोटे जैक से इसको उठाया, अभी दूसरा बड़ा जैक लगा रहे हैं जी। शीशा साफ करवाना ही नहीं था। अब ये वाला टायर जो है ना इसको लगा देंगे, एक ये सामने और एक स्ताजी अंदर से निकाल लेंगे। तो ये दोनों टायर जो है ना उसकी जगह रिप्लेस कर देंगे। वो दोनों जो है ना वो तो जड़ से ख़त्म हो गए, पूरी तरह से जो है ना वो ब्रस्ट हो गए हैं, यानी कि उनका कुछ भी नहीं बचा अभी ये दोनों टायर लगाएंगे, एक ये सामने वाला और ये एक स्ताजी अभी निकाल रहे हैं। ये दोनों टायर उनकी जगह लगा देंगे। ये बेचारे सुडानी। अभी इनके जो पास जो दो स्पेयर टायर थे, वो एक छोटा निकला और एक बड़ा है। जो बाहर वाला वो छोटा निकला है, जो अंदर लगाया वो बिल्कुल सही था, सेम पहले के जैसा। कोई पता नहीं क्या तरतीब बनाते हैं। छोटा टायर निकला था वो उतार दिया और इसका रिम जो ना उसके साथ लगा देंगे। एक ही टायर के ऊपर ये जो ना थोड़ी आगे जाएंगे, फिर आगे जाके नया टायर डलवा लेंगे। फिर से प्रोग्राम चेंज हो गया, अभी वही टायर लगा देंगे और आगे जाके हमारे सुडानी भाई इसको चेंज करवा लेंगे। ये दो टायर चेक करें जो ब्रस्ट हो गए।
ये जो अभी टायर लगा रहे हैं ना, ये छोटा है, अंदर वाला टायर बिल्कुल बराबर है। ये मुसीबत किसने खड़ा किया है? कौन सा? ये वाला। पता नहीं यार। किथे जा रहे हूँ?